हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शादाब आप सभी लोगों का अपने चैनल हेल्थ नॉलेज चैनल में बहुत स्वागत करता हूं। आज की वीडियो हम बना रहे हैं सूखी खांसी के ऊपर। जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, सर्दी जा रही है, गर्मी आ रही है और कुछ लोग पंखे चला रहे हैं और जल्दी से ठंडे पानी में नहा रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी कोल्ड, छींकें, नज़ला, ज़ुकाम, सिर में दर्द, सूखी खांसी, बहुत सारी प्रॉब्लम इकट्ठी आ रही है। तो एक तो जब क्लाइमेट चेंज होता है इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ता है किसी भी इंसान पे, किसी भी व्यक्ति पे। तो थोड़ा अपनी देखभाल करें। उसके अलावा जो खांसी रात को अक्सर होती है, जब आप सीधे लेट जाते हैं खांसी होने लगती है, जब आप बैठ जाते हैं तो ठीक हो जाती है, जब लेटते हैं फिर दोबारा से सूखी खांसी होने लगती है। उसके अलावा खांसी इतनी हो जाती है, छाती में दर्द होने लगता है, कमर में दर्द होने लगता है, बहुत सारी प्रॉब्लम एक साथ में आ जाती है। तो हम आज इसी के बारे में एक वीडियो बना रहे हैं कि कैसे आप होम्योपैथी के द्वारा बहुत आराम से अपनी इस खांसी, सूखी खांसी को आप, इसका जो ड्राई कफ है, इसको आप ठीक कर सकें, इसका आप इलाज कर सकें। होम्योपैथिक में वैसे तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं खांसी के लिए अलग, बहुत सारी, लेकिन जो दवाई मैं आज बताने जा रहा हूँ बहुत ही कॉमन दवाई है और बहुत सारी प्रॉब्लम में काम भी करती है। और उसके अलावा अगर आपको खांसी भीगने के बाद हो रही है या आप ठंडे पानी से नहा लिए हैं, उसके बाद में खांसी ज़्यादा हो गई है, तो भी मैं एक अच्छी दवाई बताता हूँ उसके लिए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि किसी भी बीमारी को आने से पहले उसका हमें प्रिवेंशन बहुत ज़रूरी होता है। मान लीजिए कि हमें पता है कि मुझे खांसी हो रही है, तो मुझे कुछ चीज़ें, चावल है, ठंडी चीज़ें हैं, दूध है, इस तरह की चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए जब तक कि ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाती। तो हम लोग परहेज़ नहीं करते हैं। उसके अलावा दवाई खाते रहते हैं, दवाई असर नहीं करती, क्योंकि जो दवाई है, दवाई से पहले परहेज़। अगर आप परहेज़ कर रहे हैं और दवाई कम खा रहे हैं तो भी बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा, लेकिन अगर आप दवाई अच्छे से खा रहे हैं, परहेज़ बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, तो उसका कोई भी रिजल्ट नहीं आएगा। तो परहेज़, प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। इलाज से बेहतर परहेज़ होता है। तो चलिए, हम बात कर रहे थे दवाई की, मेडिसिन की, होम्योपैथिक मेडिसिन। और उसके अलावा मैं आपको एक सूखी खांसी के लिए मैं आपको एक घरेलू नुस्खा भी बताता जाऊंगा साथ में, क्योंकि बहुत से लोग ये चाहते हैं कि उनका जो एक ऐसा नुस्खा मिल जाए उनको जिससे कि उनको दवाई ना खानी पड़े, कोई घर से कोई आम सी चीज़ खा के, औषधि, उससे आप ठीक हो सकें। तो चलिए, दवाई जो है, उस दवाई का नाम है ब्रायोनिया एल्बा, और ये 30 पावर में आपको लेनी है। इसकी 4-4 बूंदें दिन में 3 बार जीभ पे डालेंगे, कुछ ही दिनों में बिल्कुल खांसी गायब हो जाएगी। बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं इसके। तो मेडिसिन ब्रायोनिया आप किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से जाके ये मेडिसिन ले सकते हैं। इसकी 30 ml की एक फ़ाइल आती है, आप वो ले सकते हैं। कोई 70-80 रुपए की आएगी और आप वो काफ़ी दिन चल जाएगी आपके पास में। और उसके अलावा जो मैं घरेलू नुस्खा बता रहा हूँ वो है हींग। आप थोड़ा सा हींग, इतना छोटा सा एक टुकड़ा, चने के बराबर, आप हींग का टुकड़ा लेके अपने मुंह में डाल लें और हल्के हल्के उसको चूसते रहें। अब देखेंगे जो आपकी ये जो सूखी खांसी है, हल्के हल्के ठीक होने लगेगी, कुछ दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और उसके अलावा जब आप होम्योपैथिक दवाई खा रहे हो तो हींग ना खाएं, और क्योंकि उसमें एक खुशबू होती है और खुशबू वाली चीज़ थोड़ी उसमें हम यूज़ नहीं कराते जब होम्योपैथिक ट्रीटमेंट चल रहा होता है। हींग है, खुशबू है, लहसुन, कच्चा प्याज, थोड़ा इसका परहेज़ करेंगे। और तो आप इसको भी ले सकते हैं, होम्योपैथिक मेडिसिन को भी ले सकते हैं। उसके अलावा आप हींग को भी ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा भाग मुंह में डाल के चूसते रहना है काफ़ी देर तक के लिए, और फिर आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेंगे, दवाई लेंगे ब्रायोनिया 30, तो बहुत ही जल्दी आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, एक नए इलाज के साथ में, एक नई सोल्यूशन प्रॉब्लम का हम कोशिश करेंगे उसको करें। और हमारे चैनल हेल्थ नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब करें और लोगों को शेयर करें, अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स को भी इसको भेजें, ताकि उनको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहे। हमारी जो वीडियो आएंगी बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होते हैं, और हम कोशिश ये करते हैं कि जो एक कॉमन मैन है उसको दिमाग में रखते हुए कैसी इस पर्सपेक्टिव में वीडियो बनाई जाती है कि हर एक व्यक्ति को बिल्कुल आसानी से समझ में आई जा सके। तो इसलिए हम कोशिश करते हैं, कोशिश करते रहेंगे। और अगली वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और कीप वॉचिंग। थैंक यू सो मच।